जब भी आपको दांत में दर्द हो, दांत में सेंसिटिविटी हो जाए, तो आप अमरूद की 1 से 2 पत्तियों को मुंह में रख करके उसको अच्छे तरीके से चबा लें। इससे जो सलाइवा बनेगा आपके मुंह में, जो लार बनेगी, उसको थूक दें, तुरंत ही आपको दांत दर्द में आराम मिलेगा। अमरूद की लगभग 15 से 20 पत्तियां आप अमरूद की ले लें। अब इसमें दोस्तों आपको डालना है लगभग 1.5 गिलास पानी। अब इसमें आपको डालना है लौंग। आप फूल वाली 2 से 3 लौंग ले लें और इस पानी में डाल दें। अब हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक, तो लगभग आधा चम्मच इसमें हम सेंधा नमक मिला देंगे। डालने के बाद में हम इसको उबलने के लिए रख देंगे। तो पानी को आपको आधा रह जाने तक उबाल लेना है। पानी को हल्का सा नॉर्मल कर लें। इस पानी से आप गार्गल भी कर सकते हैं, गले की समस्याएं दूर होती हैं, गला साफ होता है, खांसी की समस्या है वो भी दूर होती है।